दोस्तों, आपका हमारे चैनल टेक पे स्वागत है। आज हम बात करेंगे कि गार्लिक ब्रेड माइक्रोवेव में कन्वेक्शन मोड में कैसे बनती है। और आज हम गार्लिक ब्रेड बनाएंगे, वो भी बिना ईस्ट के। अगर घर में ईस्ट नहीं है तो उसके बिना हम कैसे बना सकते हैं। आइए हम देखते हैं क्या क्या डलता है। पहले इसमें डालेंगे मैदा 1 कप, उसके बाद चीनी डलेगी 1 चम्मच, बेकिंग पाउडर डलेगा 1 चम्मच, हाफ टी स्पून डलेगा बेकिंग सोडा, नमक स्वाद अनुसार, और 2 चम्मच इसमें डलेंगे आपके दही के। और इसमें दही खट्टा होना चाहिए, चाहे आप इसमें थोड़ा नींबू डाल दीजिए। इसको अच्छी तरह से मिला लेंगे। और इसमें दूध डालेंगे हमने, 1/4 डालना है हमने। अच्छी तरह से इसको मिला लेंगे। और इसमें 2 चम्मच ऑयल डालेंगे। अच्छी तरह जैसे कि चिपके ना ये। अभी हम इसको डो तैयार हो गया। अभी हम इसको 1 घंटे के लिए रख देंगे ताकि ये थोड़ी इसमें फ्लावट आ जाए। इसमें हमने ये बटर मेल्ट किया हुआ है, इसमें हमने लहसुन डाल दिया है क्रश करके, और धनिया डाला हुआ है, हर्ब्स हैं जो हमें चाहिए, चीज़ चाहिए और चिली फ्लेक्स चाहिए। तो हम क्या करेंगे, डो में थोड़ा सा हर्ब्स डाल के तो इसको हम थोड़ा सा अभी थोड़ा सा यहाँ पे हम मैदे को फैला के आटा गूंद देंगे। अभी हम माइक्रोवेव को प्रीहीट कर लेते हैं। कन्वेक्शन पे 200 डिग्री सेल्सियस पे जाना है, तो सीधा प्रेस कर देना, तो ये प्रीहीट पे चले गया। अभी हम इसको तवे को प्रेस कर लेते हैं। तवे तरह से गार्लिक वगैरह लगा देना है।
आधे में डालना है, फुल पूरे में नहीं डालना है। और इसको फोल्ड कर देंगे और इसको अच्छी तरह से किनारों को सील कर देंगे ताकि फूल के फटे ना और बाहर ना निकले सामान, इसमें जो भी चीज़ मटीरियल हमने डाला है। थोड़ी सी हर्ब्स डाल देंगे इसमें, चिली फ्लेक्स। और इसके हम स्लाइसेस बना लेंगे। अभी ये हमारा ओवन प्री हीट हो चुका है। अभी 200 डिग्री पे जाना है और इसको 10 मिनट के लिए टाइम देना है। कन्वेक्शन रख के अभी स्टार्ट कर देते हैं। देखिए 10 मिनट बाद खोल के देखते हैं इसको। अभी 20 सेकंड रह गए, तो 20 सेकंड में हम अभी चेक करते हैं। फिर इसको ऑयलिंग करके दोबारा से लगाएंगे। कट कर। लास्ट के 5 मिनट में 250 डिग्री पे चलाएंगे 5 मिनट के लिए। बीस सेकंड रह गए, हमारा गार्लिक ब्रेड तैयार हो गया। ये देखिए एकदम गार्लिक ब्रेड तैयार हो गया है। और हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। ये देखिए एकदम अंदर तक पक चुका है, चीज़ी बना है बिल्कुल। थैंक यू सो मच। हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।